मेरा जो सफर है वही मेरा घर है, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ वो मुसाफिर चलता रहे जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। मेरे जो है सपने वही मेरे अपने, मुझको ना दुनिया की है परवाह। मैं हूँ वो मुसाफिर चलता रहे जो चाहे रोके टोके मुझे कोई भी यहाँ। यूं तो मेरी भी सुबह होती थी किसी खास के साथ, यूं तो मेरे भी हाथ में होता था किसी का हाथ। तूफान सा एक आया था, टूटा मैं घबराया था, अपनों को छीना ऐसा